जय श्री राधे मित्रों। बदलते मौसम में सर्दी खांसी की समस्या बढ़ने लगती है। कई बार खांसी बहुत दिनों तक आती रहती है और लोगों को परेशान करती रहती है। सूखी खांसी से कई तरह की परेशानियां होने लगती हैं। इससे बचने के लिए लोग तरह तरह के उपाय करते हैं। ऐसे में कुछ घरेलू उपायों के बारे में बताएंगे जो पुरानी से पुरानी खांसी से छुटकारा दिलाते हैं। अदरक को सूखी खांसी का रामबाण इलाज माना जाता है। अदरक के छोटे टुकड़े में थोड़ा सा नमक मिलाकर दांतों के बीच रखें। इससे बनने वाली लार को गटकते रहें। इससे सूखी खांसी में जल्द ही राहत मिलती है। अदरक को दाढ़ के नीचे करीब 10 मिनट तक रखें और बाद में थूक कर कुल्ला करें। पुरानी से पुरानी खांसी से जल्द ही छुटकारा मिलेगा। खांसी की समस्या में हल्दी के दूध का सेवन बहुत लाभकारी माना जाता है। इससे पुरानी से पुरानी खांसी की समस्या से राहत मिलती है। जय श्री राधे मित्रों, आपका दिन शुभ हो।